गाइस सबसे पहले तो आप लोगों को ढेर सारा थैंक यू, क्योंकि आपने इस हमारे वीडियो पे क्लिक किया। तो गाइस आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा हमारा मज़ेदार होने वाला है, और मज़ेदार इसलिए होने वाला है क्योंकि देखिए यहाँ पे हमारे पास जो ये इतना बड़ा 100 वॉट और 8 इंच का स्पीकर है। ज़्यादातर तो आपने इस स्पीकर को देखिए यहाँ पे जो इस तरह का बॉक्स आता है इसके अंदर ही देखा होगा, लेकिन आज हम इस स्पीकर को ये ड्रम जो आता है पानी भरने के जो काम आता है इसके अंदर डाल के बजाने के बाद टेस्ट करने वाले हैं कि क्या इसके आवाज़ में क्या क्या बदलाव होते हैं, क्या बेस बढ़ जाएगी, क्या ट्रेवल बढ़ जाएगी, या कैसा आवाज़ आएगा। ये बहुत ही देखने वाली बात हमारे इस वीडियो में होने वाली है। तो बिना देर किए हमारे ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए हमने आपको दिखाने से पहले ही ये जो ऐसे शीट्स है वो कट कर ली है, क्योंकि हमारे ये स्पीकर बहुत छोटा है और इसका मुंह बहुत ही बड़ा है। तो इसको इसमें डालने के लिए देखिए हमने ऐसे कट कर लिया है, और पहले कट इसलिए कर लिया ताकि आपको ज़्यादा टाइम ना देना पड़े हमारे इस वीडियो के लिए और वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो बिना देरी के हमें पूरा स्टार्ट करते हैं हमारा प्रोसेस। तो कैमरामैन बाजू में आ जाओ सबसे पहले तो बस ये जो वायर है इसको अंदर डाल देते हैं, और ये स्पीकर देखिए बिल्कुल ही यहाँ पे फिक्स आ रहा है। और इस वायर को अब यहाँ से बाजू में से निकाल देते हैं। तो बस देखिए हमारा जो सेटअप है वो रेडी है। तो यहाँ पे है इतना बड़ा जो हमारे पास एम्पलीफायर, डीजे का एम्पलीफायर है, क्योंकि हमारे पास इसका जो मेन एम्पलीफायर आता है वो हमारे पास नहीं है, उसकी सारी किट जल चुकी है, तो हम इसका यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो सारी केबल्स को हम इसके पीछे लगा देते हैं। तो गाइस आप इसके वॉइस को अच्छे से सुनने के लिए अपने हेडफोन का यूज़ करें। अपने स्पीकर से, आपके मोबाइल के स्पीकर से आप अच्छे से इसको नहीं सुन पाएंगे, तो हम अपने बंदे को ये हमारा मोबाइल दे देते हैं। और सबसे पहले तो स्पीकर को हम बाहर रखेंगे ताकि हमें इसके बीच का फ़र्क पता चल पाए, और जो भी होगा वो सब कुछ आपके सामने होगा। मैं आपसे कुछ भी झूठ बोलने वाला नहीं हूँ, और इस पूरे वीडियो में हम कुछ भी बैकग्राउंड म्यूजिक एडिट नहीं करने वाले, ताकि कोई ऐसा आपको फेक लगे ये हमारा वीडियो। तो भाई तुम स्टार्ट करो और वहाँ से धीरे धीरे म्यूजिक बढ़ा। थोड़ा थोड़ा कम करो, थोड़ा कम करो, कम इससे मोबाइल से कम करो, मोबाइल से। तो गाइस हमने जो हमारा म्यूजिक है उसको धीमा रखा है, और हमने अभी बंद कर दिया। देखिए यहाँ पे आपको कुछ भी बेस वगैरह नहीं सुनने में आ रही होगी, लेकिन हम जैसे इसके अंदर रखेंगे ऐसे बहुत ही ज़्यादा लाउड आवाज़ आने वाली है इसकी। थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ाना। अब आप इसकी बेस सुनना सिर्फ। हम यहाँ पे देखिए वॉल्यूम में बढ़ा रहे हैं, हम अपने मोबाइल से बेस नहीं बढ़ाने वाले। वो थोड़ा बढ़ो। तो गाइस लिटरली बहुत ही अच्छी इसकी आवाज आ रही है, आप सुन पाए तो। सिर्फ इसकी एक बार आप बेस सुनिए, बेस देखिए यहाँ पे हमारा स्पीकर कैसे मूवमेंट कर रहा है। एक बार साइड के एंगल से बताओ, यहाँ पे हमारा स्पीकर चल रहा है अभी। देखिए यहाँ पे बाहर निकालने के बाद इसका वॉइस पूरा चेंज हो जा रहा है। गाइस बहुत ही बढ़िया इसकी बेस निकल के आ रही है। चलने दो, थोड़ा और बढ़ाओ। ओके ओके। सीखना मिला है। जो ये बॉक्स होता है वो जितना बड़ा होगा इतनी हमें बेस अच्छी मिलने वाली है, ये तो आपको शायद पता ही होगा। और अगर आपको ये हमारा पूरा वीडियो देखने में मज़ा आया हो तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर से करते जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।